ये है मिक्सी जार, ये सबके वहाँ होता है, तो इसको हम रिपेयर करने वाले हैं। देखेंगे यहाँ पे इसका बेस टूटा हुआ है, कभी कभी ख़राब हो जाता है। तो मार्केट में बेस मिलता है लगभग 60 रुपये। आपके मार्केट में क्या मिलता है कमेंट में ज़रूर बताएंगे। इसको हम टाइट कर लेंगे। अगर टाइट करने वाला टूल है तो बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पे जो लोग फॉलो नहीं किए हैं वो लोग फॉलो कर लें। और देखेंगे यहाँ पे इसको फुल टाइट कर लेते हैं, तो फिर शेयर भी करना ना भूलें मेरे भाई। यहाँ पे हम ब्लेड को लगा लेंगे, ठीक है। और वाशर लगता है, ऊपर नीचे वाशर लगा के इसको बिल्कुल हम फिक्स कर सकते हैं।